जी बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया है इसका। ठीक है, तो ये चार्जिंग की लाइट इसकी ऑन होनी चाहिए, ये फ्रंट के ऊपर। ठीक है, बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही। अभी ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, ये पावर वाला बटन पुश किया है, लेकिन फिर भी ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो यही प्रॉब्लम आ रही है इसको, इसी के लिए आया है रिपेयरिंग के लिए। चलें इसको ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से ये आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये हमारे एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं उकाड़ा से, उन्होंने हमें बिल्टी भेजी है। ये इसके अंदर लैपटॉप है जो कि रिपेयरिंग के लिए हमें आया है। तो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि कौन सी वाला मॉडल है। बिस्मिल्लाह। ये लैपटॉप के ज़रिए भेजा उन्होंने। ये HP का लैपटॉप है। इसका मॉडल नंबर है, इलाइट बुक में है। इलाइट बुक 2170P। ठीक है, ये छोटी प्रो बुक है 2170P। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये टर्निंग ऑन नहीं हो रही, इसी प्रॉब्लम में हमें आई है। तो इसको चेक करते हैं और देखते हैं इंशाल्लाह क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो इसको रिपेयर करके इंशाल्लाह जो है ना आपको दिखाते हैं। जी बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया है इसका। ठीक है, तो ये चार्जिंग की लाइट इसकी ऑन होनी चाहिए, ये फ्रंट के ऊपर। ठीक है, बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही। अभी ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं। बिस्मिल्लाह, ये पावर वाला बटन पुश किया है, लेकिन फिर भी ये टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल डेड कंडीशन है। तो यही प्रॉब्लम आ रही है इसको, इसी के लिए आया है रिपेयरिंग के लिए। चलें इसको ओपन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाह। इसका मदरबोर्ड बाहर निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाह। लें, ये बैक कवर ओपन हो गया इसका। हार्ड वायर आ गई इसकी। अब ये टोटल स्क्री ओपन कर लेंगे, इसके स्क्री ओपन करके तो ये मदरबोर्ड निकालेंगे बाहर इसका। बिस्मिल्लाह। ये कीबोर्ड ओपन कर लेंगे इसका। ये आ गया इसका कीबोर्ड बाहर। अभी ये बैक डी का कवर जो है ये ओपन कर लेंगे इसका। ठीक है, बिस्मिल्लाह। ये आ गया इसका डी कवर बाहर। ये मदरबोर्ड हमारे सामने आ गया इसका। ठीक है, तो बोर्ड बाहर निकाल लेंगे अब इसका। ठीक है, बिस्मिल्लाह। ये मदरबोर्ड आ गया बाहर। इसकी सप्लाई चेक कर लेंगे, 3 वोल्ट और 5 वोल्ट की सप्लाई। ठीक है, और फिर चेक करते हैं इसको कौन सा वाला एरिया डिस्टर्ब है। ये सीमोस इसका उतार लेंगे सेल जो। बिस्मिल्लाह। ठीक है, अब ये 3-5 वोल्ट की सप्लाई चेक करते हैं इसकी। जी बिस्मिल्लाह, ये 3 वोल्ट और 5 वोल्ट की कॉइल है। ठीक है, ये चेक करें, ये वोल्टेज नहीं आ रहे। ठीक है, कंटिन्यूटी शो कर रहा है, ये भी कंटिन्यूटी शो कर रहा है। ठीक है, 3 वोल्ट और 5 वोल्ट की ये कॉइलें हैं, इनके ऊपर वोल्टेज नहीं आ रहे। ठीक है, उसके बाद ये बैटरी की कॉइल आती है इधर। ठीक है, ये बैटरी के ऊपर देखते हैं कितने वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, ये 7 वोल्ट डीसी दे रहा है, 8 वोल्ट, 9 वोल्ट, इस तरह वोल्ट ऊपर जा रहे हैं। तो इसके मेन जो है ना वही डिस्टर्ब हुई हुई है, मेन से जो है ना वो वोल्टेज कंप्लीट नहीं आ रही इसको। इसकी मेन चेक कर लेंगे अभी। ये मेन है इसकी। ठीक है, ये 7 वोल्ट आ रहे हैं इसके कॉइल के और बैटरी के। ये 19 वोल्ट आने चाहिए इधर। ठीक है, पूरे हैं।
इधर भी 19 आने चाहिए साइड के ऊपर, ठीक है। ये भी पूरे ये आ रहे हैं, इधर 19 आने चाहिए, 19 ही आ रहे हैं, ठीक है। ये ट्रांजिस्टर या फिर लगा होता है NPN या PNP, ये भी 19 आ रही हैं इधर, ठीक है। तो ये देखते हैं किधर से मिसिंग है, ये भी 19 है। ये चेक करें, ये जो है ना 9 वोल्ट आ रहे हैं इधर, जबकि इधर भी 19 वोल्ट आने चाहिए, ठीक है। ये ब्रिज बना होता है, ये आगे उसने फिर 9 वोल्ट जो है ना वो चलाई हुई है, चेक करें। आगे फिर जो है ना वोल्टेज ख़त्म हो जाते हैं। तो इन दोनों में से कोई चीज़ जो है ना वो शॉर्ट है, NPN नहीं है PNP है, वो चेक कर लेंगे। इसको उतारते हैं, चेक करते हैं जी। बिस्मिल्लाह, ये मेन के ऊपर लगा हुआ है P चैनल, ये 30 वोल्ट का यह खराब था। उसके बाद ये एक N चैनल लगा हुआ है मेन से आगे, जिसने चार्जिंग व IC के साथ लगा हुआ है ये, ठीक है। वो ये खराब था। ये दोनों जो है ना IC चेंज किए हैं हमने। तो अभी इसको ये चार्जर में प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन किया मैंने, लेकिन ये चेक करें, ये ऑन हो गया, ठीक है। सीमोस नहीं है इसके अंदर, उसकी वजह से ये ऑफ हुआ है। तो अभी इसको जो है ना साथ लगा के उसके स्क्रीन के तो ऑन करके चेक कर लेंगे, ठीक है। वैसे इसकी जो है ना ये 3-5 वोल्ट की जो सप्लाई है वो चेक कर लेते हैं, वो बन रही है। देखिए, चेक करें, ये 5 वोल्ट आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद ये 3 वोल्ट भी इसके बन रहे हैं, ठीक है। तो अभी इसको ज़रा ऑन करके चेक करते हैं, ठीक है, लगा के साथ। जी बिस्मिल्लाह, ये लगाया है हमने, ठीक है। तो ये इसको टर्निंग ऑन करते हैं। बिस्मिल्लाह, ये टर्निंग ऑन हुआ है। ये चेक करें, ये डिस्प्ले भी इसका शो हो गया है, ठीक है। तो अभी इसको कंप्लीट पैक करके तो वेरीफाई कर लेंगे कंप्लीट, ठीक है। कंप्लीट पैक कर लेंगे इसको। अब इसका जो है ना ये IC एक और ख़राब निकले, ये BQ 736 नंबर, ठीक है। ये चार्जिंग IC है, ये चार्जिंग IC भी साथ ख़राब निकला है। दो, एक NPN है, एक PNP है, और एक चार्जिंग IC है, ठीक है। ये तीनों चेंज किए हैं, उसके बाद ये मामला इसका क्लियर हुआ है। तो अभी जो है ना इसको कंप्लीट पैक करके तो वेरीफाई कर लेंगे। जी बिस्मिल्लाह, ये चेक करें, ये कंप्लीट पैक की है। तो ये चार्जर प्लग इन किया मैंने इसका। अभी ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ, ठीक है। तो ये चेक कर रहे हैं, लाइट इसकी ऑन हो गई है, ये टर्निंग ऑन हो गया लैपटॉप, कीबोर्ड की लाइट भी चल गई है, ये डिस्प्ले इसका कंप्लीट आ गया। तो ये विंडो भी इसकी रन हो रही है, ठीक है, बिल्कुल ओके हो गया है। तो बिल्कुल विंडो वगैरह इसकी रन वगैरह हो रही है। ठीक है, तो बिल्कुल ओके है। आज के लिए इतना ही, हम इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।